एक आजकल मैं सुन रहा हूँ सर मेरी डे रूटीन कैसी होनी चाहिए, नाइट रूटीन कैसी होनी चाहिए। थोड़ा सा अध्ययन करने के बाद पता लगा कि डे रूटीन शुड बी लाइट, फेस पे हमने जेंटल क्लेंजर यूज किया, मॉइस्चराइजर यूज किया, सनस्क्रीन यूज किया, एट द वेरी मैक्स बड़ा लाइट सा सीरम, विटामिन सी सीरम लगा लिया, इससे ज्यादा कुछ नहीं करना। नाइट इज अ डिफरेंट थिंग। पूरे दिन भर की धूल मिट्टी पोल्यूशन आपके चेहरे पे। मैं तो दिल्ली में रहता हूँ, चेहरा अच्छी तरह से धोएंगे, थोड़ा सा ज्यादा टाइम लगा के रगड़ के धोएंगे। उसके बाद रात को आप रेटिनॉल लगा सकते हैं जो दिन में नहीं लगा सकते, एंटी एजिंग। हाइलुरोनिक एसिड यूज कर सकते हैं जिससे आपके फेस पे हाइड्रेशन बने। वेरियस अदर नियासिनामाइड्स यूज कर सकते हैं। अलग अलग किस्म के सीरम्स आप रात को यूज कर सकते हैं। रात वाले जो सा है रूटीन शुड बी हैवियर एंड जो ज्यादा लंबी चीज फेस पे लग सकती है। डे टाइम पे अगर आपने कोई थिक क्रीम लगाई तो वो नहीं चलेगी। तो दिस इज माय हैक फॉर डे क्रीम एंड नाइट routine is more important than the day routine because you get more time to heal the skin in the night rather than day.